रखी हैं कि वो 1 सेकंड में 20 बार पेड़ में चोंच मारता है और उस पर 1400 जी फोर्स लगता है। एक इंसान पर सिर्फ 100 जी फोर्स लगने से ही उसकी जान जा सकती है, लेकिन वुड पैकर 1400 जी फोर्स सह जाता है। वुड पैकर की गर्दन मजबूत होती है जो हर झटके को बर्दाश्त कर लेती है। अल्लाह ने उसके सिर और दिमाग के बीच एक खास किस्म का फोम जैसा मटेरियल रखा है जो एक तकिए की तरह काम करता है। ये सारी एनर्जी को अब्सॉर्ब कर लेता है और इस छोटे से परिंदे के दिमाग को महफूज रखता है। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला